what's up guys, welcome back to my channel Hus Vlogs. So guys, आज बहुत ही खुशी का मौका है मेरे लिए because I got an unexpected present मेरी सिस्टर से जो ऑस्ट्रेलिया में है. क्या हुआ, उसने ना unexpectedly, मुझे पता नहीं था, उन्होंने she saw one of my vlogs and she sent me a new gimbal in yours. इसका name is DJI OM4SE. सबसे पहले उनको थैंक यू कहना चाहूँगा फॉर ऑल लव एंड सपोर्ट जो भी उन्होंने आज तक किया लाइफ में मेरे लिए. एंड इसी मौके पे गाइस एक स्पेशल समथिंग डिफरेंट ब्लॉग करना चाहता हूँ. सॉर्ट ऑफ फूड चैलेंज. अभी तक कुछ डिसाइड नहीं किया क्या करना है क्या नहीं करना. लेट्स सी, थोड़ी देर में डिसाइड करता हूँ. एक आधे स्टाफ मेंबर से भी पूछ लेता हूँ व्हाट शुड वी डू, एंड जैसे ही डिसाइड होता है मैं आपको अपडेट करता हूँ तभी. तो दोस्तों अब अराउंड 1 इन द आफ्टरनून हुआ है एंड मिस्टर जितेंद्र, इन्होंने हमें ये आज भेलपुरी खिलाई है. ये किस खुशी में बताइए. इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास. बताइए सर, क्योंकि जो हमारे हर्ष सर हैं ये अभी स्पॉन्सर करेंगे मेरे पर्सनल चैनल को. गाइस, ये ब्लॉगिंग शुरू करने जा रहा है. हाँ जी. फॉर ऑटोमोटिव, यस ऑटोमोटिव गाड़ियों के बारे में. Yes. तो आप जब इसका चैनल शुरू होगा इसे सपोर्ट करिए प्लीज, ताकि हमें ऐसी भेलपुरी खिलाता रहे. किरण बताइए कौन सा चैलेंज करें हम आज. तो मैं तो यही कहूंगी आप बर्गर चैलेंज करो. चलो बर्गर या पिज्जा, मैं कंफ्यूज था अभी. बर्गर चैलेंज कर लो क्योंकि पिज्जा चैलेंज तो बहुत देखने को मिलता है. नाले सस्ता भी पड़ेगा हमें हाँ जी. बर्गर, है ना. 20-30 रुपए का होगा बर्गर. कितने का मावे? 35. 35. उसे कहेंगे ठीक ठीक लगा रहे ब्रो. 10-15 बर्गर लेने हैं, थोड़ा डिस्काउंट दो हमको, ठीक है. चलो शाम को गैस करते हैं बर्गर चैलेंज. तो दोस्तों अब अराउंड शाम के 4 बजे हैं. तो आई एम अबाउट टू फिनिश माय ऑफिस और मैं अब जाके थोड़ी देर ट्रेनिंग पे जाऊंगा एंड उसके बाद हम करेंगे बर्गर चैलेंज. तो गाइस अभी ट्रेनिंग ख़त्म की है बॉक्सिंग पे. एनीवेज मेरे ब्रदर ने यहाँ पे चैलेंज करना था आज बर्गर वाला, तो कहना मैं घुमा रहा हूँ भाई आज, यू हैव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. तो इतने बर्गर मेरे को तो पता नहीं मैं कैसे खाऊंगा ब्रो. पर व्यूअर्स के लिए जीतना है चैलेंज. फ्रेम में आ जाइए पहले. पर व्यूअर्स के लिए करेंगे हम. बिल्कुल करेंगे, जीतना पर चैलेंज. हाँ. बेइज्जती नहीं करवानी अपनी. पूरा दम लगा देंगे आज. कोशिश करनी है, पूरी कोशिश करेंगे. चलो गाइस थोड़ी देर में आपको मिलते हैं बर्गर चैलेंज पे. तो दोस्तों फाइनली वो टाइम आ चुका है बर्गर चैलेंज और हमारे साथ है मिस्टर हर्ष. ये आज का मेरा चैलेंजर है, ठीक है ब्रो. ओके, इस चैलेंज के बेसिकली रूल्स हैं. 5 मिनट में जो भी बर्गर पहले खत्म करेगा इज द विनर, ठीक है. एंड जो भी हारता है वो ये नींबू ऐसे ही खाएगा साबुत सा. एंड ये नहीं कि वो थूकेगा, वो पूरा अंदर लेके जाएगा इसको, ठीक है. तो चलो गाइस ये चैलेंज शुरू करते हैं. यू रेडी? चलो ब्रो, लेट्स गो. तो दोस्तों लेट्स स्टार्ट द चैलेंज. 3, 2, 1. चलो ब्रो. हर्ष ब्रो फास्ट. वो आगे जा रहे हैं तेरे से, उधर मत देख, अपना ध्यान दिखाने में. So guys, like you can see clear winner दिखाओ.
टाइम हो चुका है पूरा एंड ब्रो लुक्स लाइक नॉकआउट हो गया आप लोग कम ऑन ब्रो स्पोर्ट्समैनशिप दिखाओ ब्रो तो एनीवेज यार आज का लूजर मिस्टर हर्ष है मेरे को भरोसा नहीं था कि ये चैलेंज मैं जीतूंगा पर हार्ट बीट्स हार्ट मुझे पूरा भरोसा था मैंने तो एज द लूजर जैसे हमने आपको कहा था ये जो भी हारेगा वो एक नींबू का पीस ऐसे ही चिबा के खाएगा अभी मजा आएगा ना भिड़ो Come on bro, you can do it bro, yes. अब ये come on अंदर लेके जाओ सारा प्रॉमिस किया था चैलेंज है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं शाबाश बेटा बहुत बढ़िया तो गाइस बहुत मजा आया मेरे को आज मिस्टर हर्ष को हरा के कैसा फील हो रहा है ब्रो कोई बात नहीं गेम है तो एक और नींबू ले लो फिर एक और नींबू ले लो ले सकता हूँ उसमें क्या है। चलो ले लो फिर एक और चैलेंज ले लो अब चिबाओ ब्रो आप जैसी दिलेरी कहाँ मिलेगी हमें तो गाइस ये था आज का चैलेंज आई एम द विनर एज ऑलवेज अगला चैलेंज नेक्स्ट वीक होगा तो गाइस आज का चैलेंज बहुत ही मजा आया हमें खेल के अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मैं आप तक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहूं ओके गाइस लव यू बाय बाय